तो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे फिजियोलॉजी ऑफ कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपका है हार्ट साउंड। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सो क्या बताया गया, हार्ट साउंड आर प्रोड्यूस फ्रॉम अ स्पेसिफिक कार्डियक इवेंट सच एज क्लोजर ऑफ वॉल और टेंशनिंग ऑफ कॉर्डरे टेंडिने। ठीक है, क्या बताया गया इसमें, हार्ट साउंड क्या है, प्रोड्यूस फ्रॉम स्पेसिफिक कार्डियक, एक स्पेसिफिक कार्डियक इवेंट के जरिए ये साउंड प्रोड्यूस होता है, जो कि सबसे पहले आपका या तो क्लोजर ऑफ वॉल के जरिए या तो टेंशनिंग ऑफ कॉर्डियक टेंडिने। ठीक है, नेक्स्ट क्या बताया गया, मैनी पैथोलॉजिकल कार्डियक कंडीशन कैन बी डायग्नोज बाय अस्कल्टेशन ऑफ हार्ट साउंड। ठीक है, सो बहुत सारे क्या है पैथोलॉजिकल कार्डियक कंडीशन अस्कल्टेशन ऑफ हार्ट से डायग्नोज किए जा सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपका हार्ट साउंड आर डिस्क्रीट शॉर्ट ऑडिबल इवेंट फ्रॉम अ स्पेसिफिक कॉज। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, द मीन नॉर्मल हार्ट साउंड आर S1 एंड S2 हार्ट साउंड। ठीक है, द S3 कैन बी नॉर्मल एट टाइम बट मे बी पैथोलॉजिकल। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, S4 साउंड इज ऑलमोस्ट ऑलवेज पैथोलॉजिकल। ठीक है, नेक्स्ट क्या है आपका, हार्ट साउंड कैन बी डिस्क्राइब बाय द इंटेंसिटी, पिच, लोकेशन, क्वालिटी, टाइमिंग इन कार्डियक साइकिल। ठीक है, नेक्स्ट क्या बताया गया आपका, चलिए एक करके पॉइंट देख लेते हैं। ठीक है, सबसे पहला क्या था आपका, इंटेंसिटी। ठीक है, क्या बताया गया, हार्ट साउंड कैन बी डिस्क्राइब एज इंक्रीज इन इंटेंसिटी लाउड, डिक्रीज इन इंटेंसिटी सॉफ्ट या एब्सेंट। ठीक है, नेक्स्ट जो आपका है पिच है, पिच के आधार पे क्या है, हार्ट साउंड कैन बी डिस्क्राइब्ड एज हाई पिच और बेस्ट विद डायफ्राम ऑफ स्टेथोस्कोप। ठीक है, नेक्स्ट क्या है आपका, लोकेशन। ठीक है, क्या बताया गया, द लोकेशन ऑफ द हार्ट साउंड कैन बी हेल्प टू डिटरमाइन फिजियोलॉजी। ठीक है, द स्टैंडर्ड लिसनिंग पोस्ट आर्टरी पल्मोनिक ट्राइकस्पिड मिट्रल अप्लाइड बोथ हार्ट साउंड मर्मर। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, a murmur is due to the turbulence of blood flow and can at times encompass all of systole or diastole। ठीक है, नेक्स्ट क्या बताया गया, फॉर एग्जांपल द S1 हार्ट साउंड कंसिस्टिंग ऑफ mitral एंड ट्राइकस्पिड valve क्लोजर इज बेस्ट heard at the tricuspid लेफ्ट लोअर sternum border। ठीक है, एंड mitral cardiac apex। ठीक है, लिसनिंग पोस्टीरियर। ठीक है, नेक्स्ट क्या आपका है, इंपॉर्टेंस ऑफ हार्ट साउंड। ठीक है, आइए देखते हैं इसमें क्या बताया गया, स्टडी ऑफ हार्ट साउंड हैज इंपॉर्टेंट डायग्नोस्टिक वैल्यू। ठीक है, इन क्लिनिकल प्रैक्टिस बिकॉज अल्ट्रेशन इन हार्ट साउंड इंडिकेट कार्डियक डिजीज इन्वॉल्विंग वैल्यू ऑफ द हार्ट। ठीक है, नेक्स्ट है आपका मेथड ऑफ स्टडी ऑफ हार्ट साउंड। ठीक है, सबसे पहला क्या है, स्टेथोस्कोप, फर्स्ट हार्ट साउंड क्या है, मिट्रल यानी बाइकस्पिड एरिया। ठीक है, क्या बताया गया, मिट्रल एरिया इज इन द लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस अबाउट 10 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम द मिड लाइन, मिड क्लेविकुलर लाइन। ठीक है, साउंड प्रोड्यूस्ड बाय द क्लोजर ऑफ मिट्रल वॉल इज ट्रांसमिटेड वेल इन दिस एरिया। ठीक है, इट इज ऑल्सो नोन एज एपेक्स बीट एरिया। क्या बोला जाता है इसको, एपेक्स बीट एरिया। ठीक है, नेक्स्ट आइए देखते हैं, नेक्स्ट क्या था आपका, ट्राइकस्पिड एरिया। ठीक है, क्या बताया गया, ट्राइकस्पिड एरिया इज ऑन द जिफॉइड प्रोसेस, साउंड प्रोड्यूस बाय द क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड वॉल इज ट्रांसमिटेड वेल इन दिस एरिया। ठीक है, सो नेक्स्ट चलते हैं आपके सेकंड हार्ट साउंड पे। ठीक है, सबसे पहले कहते हैं पल्मोनरी एरिया, pulmonary area is on the left second intercostal space closure of close to sternum, sound produced by the closure of pulmonary valve, second heart sound is heard well on this area। ठीक है, नेक्स्ट आपका है aortic area। ठीक है, इसमें क्या बताया गया, aortic area is over the right second intercostal space close to the sternum। ठीक है, sound produced by the closure of aortic valve, second heart sound is heard well। ठीक है, सो नेक्स्ट देख लेते हैं आपका क्या है, थर्ड हार्ट साउंड। ठीक है, क्या बताया गया, when the third heart sound is heard by stethoscope the condition is known as ट्रिपल हार्ट साउंड। ठीक है, आगे क्या बताया गया, थर्ड हार्ट साउंड इज यूजुअली हर्ड बेस्ट विद द बेल ऑफ स्टेथोस्कोप। ठीक है, प्लेस्ड एट द एपेक्स बीट एरिया। ठीक है, नेक्स्ट है व्हेन द पेशेंट इज इन लेफ्ट लैटरल डिस्ट्रीब्यूटर्स लाइंग ऑन द लेफ्ट साइड पोजीशन। ठीक है, लास्ट देख लेते हैं क्या है आपका, फोर्थ हार्ट साउंड। ठीक है, क्या बताया गया, व्हेन फोर्थ हार्ट साउंड इज हर्ड बाय स्टेथोस्कोप द कंडीशन इज नोन एज क्या है, ट्रिपल हार्ट साउंड। ठीक है, next it is usually heard best with the bell of stethoscope placed at the apex beat area when the patient is in supine or left semilateral position। ठीक है, सो विद दिस हम लोग क्या है आपका, जो हार्ट साउंड है, ठीक है, उसका एक ओवरव्यू देख लिया है। ठीक है, सो आज का वीडियो यही एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।